क्या आपका हाथ ऊपर उठाना मुश्किल हो रहा है? कंधे में दर्द की वजह से रोज के काम परेशान कर रहे हैं? अगर कपड़े पहनते समय, बाल बनाते समय या सोते समय कंधे में तेज दर्द और जकड़न महसूस होती है, तो ये फ्रोजन शोल्डर हो सकता है। खासकर डायबिटीज पेशेंट्स में ये समस्या ज्यादा कॉमन होती है। धीरे धीरे कंधा स्टिफ होने लगता है और हाथ की मूवमेंट कम हो जाती है। लेकिन अच्छी बात यह है कि शुरुआती इलाज से रिकवरी काफी आसान और तेज हो सकती है। फिजियोथेरेपी, एक्सरसाइजेज और सही ट्रीटमेंट से पेन और स्टिफनेस दोनों कम हो सकते हैं।